दोस्तों जरा एक बार यहाँ देखिए कैसे सांप ने अपनी जान पर खेलकर एक बहुत ही बड़े आकार की चीज को खा लेता है। जी हाँ, दरअसल जब ये बात का पता एनिमल रेस्क्यू वालों को चलता है तो वे तुरंत इसे बचाने के लिए आ जाते हैं और इसका खाया हुआ भोजन बाहर निकालने लगते हैं। गाइस जब ये अपना खाया हुआ भोजन बाहर निकालता है तो हमें कुछ ऐसा देखने को मिलता है जिसे देख आपके भी होश उड़ जाएंगे, लेकिन उससे पहले यहाँ पे छोटे से काम को जरूर से कर लेना। यार सब्सक्राइब कर दो यार, आप नहीं चाहते कि आपका देसी भाई भी आगे बढ़े? हाँ भाई मानते हो ना, तो आप सब्सक्राइब कर देना। और दोस्तों आप वीडियो में देख सकते हो सांप अपना खाया हुआ भोजन बाहर निकालने की लगातार कोशिश करता है और पूरे 30 मिनट के बाद फाइनली अपना भोजन बाहर निकाल देता है, जो कि दो बहुत ही बड़े आकार के अंडे होते हैं।